अगर आपकी नसें ब्लॉक है, कोलेस्ट्रॉल है, वेरिकोज वेन्स है, तो लहसुन और अदरक को घी में भूनकर शहद के साथ लेना शुरू करें। 7 दिन में ही आपको फ़ायदा देखने मिलेगा। इसके अलावा 10 ग्राम देसी खांड, 1 ग्राम फुलाई हुई फिटकरी का चूर्ण, इन दोनों को मिलाकर दूध के साथ लेने से सूखी खांसी और गर्म जल के साथ लेने से बलगम वाली खांसी में अत्यंत लाभ होगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर कमेंट्स करना ना भूलें।